हाय दोस्तों, ओनली गोल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख पक्षी बिहार की। चलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का पहला टॉपिक, नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ पे है? जनपद 9 में। इसकी स्थापना सन 1984 में हुई थी। इसका क्षेत्रफल 2.25 वर्ग किलोमीटर है। दूसरा, समसपुर पक्षी विहार, यह कहाँ पे है? यह रायबरेली में है, जनपद रायबरेली में है। इसका स्थापना वर्ष 1987, क्षेत्रफल 8 वर्ग किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लाख बहोसी पक्षी विहार, यह कहाँ पे है? यह लाख बहोसी पक्षी विहार जनपद कन्नौज में है और इसका स्थापना वर्ष 1988 में, क्षेत्रफल 80.23 वर्ग किलोमीटर में। और अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। पटना पक्षी विहार, ये कहाँ पे स्थित है? तो यह स्थित है एटा जिला में। पटना पक्षी विहार एटा जिला में स्थित है। इसका स्थापना 1990 में, क्षेत्रफल 1.11 वर्ग किलोमीटर है। अब हम बात कर लेते हैं विजय सागर पक्षी विहार। विजय सागर पक्षी विहार यह कहाँ पे है? जनपद महोबा में है। इसका स्थापना वर्ष 1990 और क्षेत्रफल 2.6 वर्ग किलोमीटर है। अब अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। पार्वती आरंग पक्षी विहार, यह कहाँ पे है? यह गोंडा जिला में है। इसका स्थापना वर्ष 1990 में। इसका क्षेत्रफल 10.85 वर्ग किलोमीटर में। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। समान पक्षी विहार, यह कहाँ पे है? यह जनपद मैनपुरी में है। स्थापना वर्ष 1990 में। इसका क्षेत्रफल 5.2 वर्ग किलोमीटर है। अगला पक्षी विहार ओखला पक्षी विहार है, जो कि गौतम बुद्ध नगर में है। स्थापना वर्ष 1990 में है। क्षेत्रफल 4 वर्ग किलोमीटर में। अगला पक्षी विहार की बात कर लेते हैं। बखीरा पक्षी विहार, जिसका जो कि संत कबीर नगर में है। इसका स्थापना 1990 में हुआ था। इसका क्षेत्रफल 29 वर्ग किलोमीटर में। अगला पक्षी विहार साड़ी पक्षी विहार, यह जो है हरदोई जिला में है और इसका स्थापना वर्ष 1990 में, क्षेत्रफल 3 वर्ग किलोमीटर में। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। सुर सरोवर पक्षी विहार, यह कहाँ पे है? यह आगरा में है। सुर सरोवर आगरा में है। इसका स्थापना 1991 में, क्षेत्रफल 4.2 वर्ग किलो। सुरहा ताल पक्षी विहार, यह कहाँ पे है? बलिया जिला में है। इसका स्थापना वर्ष 1991 में, क्षेत्रफल 34.13 वर्ग किलोमीटर है। अगला पक्षी विहार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार है, जो कि प्रतापगढ़ जिला में है और इसका स्थापना 2003 में हुआ था। क्षेत्रफल 4.2 वर्ग किलोमीटर है। आपको वीडियो कैसी लगी? कमेंट में अपना कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।